ये है 207 DI, टाटा 207 DI। इसमें प्रॉब्लम ये आ रहा है, गाड़ी पिकअप तो सही है गाड़ी का, लेकिन जैसे गाड़ी चालू करने के बाद इसका चेक इंजन लाइट लग के रहता है। ये देखिए, ये वाला चेक इंजन लाइट गाड़ी चालू करने के बाद लग के रहता है। तो अभी डायग्नोस करके देखेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम है। बाकी पिकअप वगैरह तो बिल्कुल सही है गाड़ी का, लेकिन गाड़ी में चेक इंजन लाइट लगता है, उसी को चेक करना है। देखेंगे इसमें स्कैन करके क्या लफड़ा है। यह है अपना टाटा का सॉफ्टवेयर। BS4 207 DI। ये देखिए, AMFF सेंसर का प्रॉब्लम दिख रहा है, एयर टेम्परेचर का सेंसर का प्रॉब्लम है। तो इसको एक बार क्लियर करके देखेंगे। क्लियर हो गया, इससे नॉट अवेलेबल करके एक कोड आया है बस। देखेंगे इसमें अभी लाइट जाती है क्या। लाइट तो नहीं गई, लाइट चालू ही है। स्टार्ट करके देखेंगे एक बार। स्टार्ट करने पर भी लाइट नहीं गई है। अभी वापस देखेंगे कोड क्या आएगा। अभी ये देखिए वापस आ गया लाइट। अभी फिर से इसको रीड करेंगे, वही कोड आ रहा है। अभी देखेंगे इसमें सेंसर सही कंडीशन है या नहीं है, सेंसर डैमेज है या वायर निकला हुआ है, क्या है देखेंगे सामने से। कहाँ पे है इसका सेंसर, ये वाला, ये सेंसर है। सेंसर तो कहीं से टूटा हुआ तो नहीं दिखता है। इसका वायर, ये देखिए प्रॉब्लम, इसकी वायर निकली हुई, डिस्कनेक्ट थी एक इससे। तो इसको सही से लगाना पड़ेगा, क्योंकि ऐसे ही लगा हुआ था, इतना था बस। तो देखने वाले को भी समझ में नहीं आ रहा था कि सेंध वायर तो सही से लगी हुई है, लेकिन एक्चुअल में ये वायर कनेक्ट नहीं थी। ये देखिए ऐसी थी, बस ऐसी थी। तो ऐसी रहेंगे तो भी प्रॉब्लम गाड़ी में आएगा। अभी हम इसको प्रॉपरली सही से लगा देंगे। ये बैठ गई अभी प्रॉपर, ठीक है। अभी स्टार्ट करके देखेंगे गाड़ी में प्रॉब्लम सॉल्व होता है या नहीं हमारा। ये देखिए चेकिंग लाइट चली गई तुरंत। यही तो खासियत बात है BS4 में, जैसे ही प्रॉब्लम सॉल्व हो गया, सही से प्रॉपर कनेक्शन हो गया हर सेंसर का, तुरंत चेक इंजन लाइट निकल जाती है इसकी। ये देखिए अभी गाड़ी स्टार्ट हो गई, चेक इंजन लाइट चली गई, हो गया प्रॉब्लम सॉल्व। छोटे छोटे इधर हम कोड क्लियर कर देंगे पूरे यहाँ से। हो गए पूरे एरर कोड क्लियर, बस एक आ रहा है DTC नॉट अवेलेबल करके। कोई बात नहीं, इसका ये क्लियर हो जाएगा बाद में, कोई बात नहीं। ठीक है, नो एरर कोड अभी। देखिए देख सकते हैं गाड़ी का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। ओके।